रोग समाधान में आपका स्वागत है। इस समय ऋतु परिवर्तन हो रहा है, जुकाम खांसी बुखार अक्सर हो जाता है। तो कई बार जुकाम खांसी वायु प्रदूषण के कारण भी हो सकता है, साधारण जुकाम से भी हो सकता है, फ्लू से भी हो सकता है, कोरोना वायरस के कारण भी हो सकता है। इनके कुछ लक्षण हैं जिनसे आप बीमारी को पहचान सकते हैं। जैसे किसी को केवल जुकाम और खांसी है, ये केवल वायु प्रदूषण से ही होता है। दूसरा, खांसी, जुकाम, छींक, बहती नाक, ये साधारण जुकाम है। नंबर 3, खांसी, बलगम, छींक, बहती नाक, सिर दर्द, कमजोरी, हल्का बुखार, ये अधिकतर फ्लू में होता है। नंबर 4, सूखी खांसी, छींक, शरीर दर्द, कमजोरी, तेज बुखार, सांस लेने में तकलीफ, कोरोना वायरस हो सकता है, तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। ये आपको कुछ लक्षण बताए गए, इन लक्षण के आधार पे आप बीमारी को पहचान सकते हैं। यदि आपको वायु प्रदूषण है, साधारण जुकाम है, फ्लू है, इसके लिए हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताने हैं। अगर आपको कोरोना वायरस हो सकता है तो इसके लिए तुरंत डॉक्टर से सलाह लें और उसके अनुसार बताया इलाज करें। तो घरेलू नुस्खों में नंबर 1, शहद शुद्ध 20 ग्राम, नमक सैदा आधा ग्राम, हल्दी आधा ग्राम, खौलता हुआ पानी 80 ग्राम। तीनों वस्तुओं को उबलते हुए पानी में डालकर रात में सोते समय स्वाता पिलाएं। सुबह तक बुखार और जुकाम में आराम मिलेगा। नंबर 2, तुलसी के पत्ते 6 ग्राम, गुमा बुट्टी 12 ग्राम, काली मिर्च 5 दाने, चीनी 6 ग्राम। मिर्चों को तनिक सा कूट लें, फिर सबको 120 ग्राम पानी में उबालें। कुछ ठंडा होने पर मसल कर छान लें। सुबह शाम रोगी को पिलाएं। इससे रोगी को वायु प्रदूषण के कारण होने वाला जुकाम, खांसी और इसके साथ साधारण जुकाम और फ्लू जैसी जो बीमारियां हैं, इनमें बहुत ही रामबाण है। ये घरेलू नुस्खे आपको कई वैद्यों से परामर्श करके बताए हैं। हमारा मकसद आपका शरीर स्वस्थ रहे, आपकी दीर्घायु, इसलिए सबसे पहले आप इनका इस्तेमाल करें। अगर आपको इनसे लाभ हो फिर इसको सब्सक्राइब शेयर अवश्य करें। आप चाहते हैं कि वीडियो की सबसे पहले आपको जानकारी मिले, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि सबसे पहले आपको जानकारी मिल जाए।